प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज हम लोगों ने एक कस्टमर का ग्री का एसी लाया हुआ था, तो उसको चेक कर दिया तो उसको लीकेज नहीं मिल गया था। तो हम लोगों ने सोचा पूरा इनर आउटर दोनों हम लोगों ने खोल के ऐसा चेक कर दिया, पूरा पानी में डुबो के ना। तो बाहर सूरत इसमें कोई लीकेज वगैरह नहीं था। इनर आउटर दोनों हम लोगों ने चेक किया था। तो आउटर को हम लोगों ने पहले चेक करके इधर धूप पे रख दिए थे, तो लीकेज नहीं मिला था। हम लोगों ने पाइप चेक किया तो उसका पाइप लीक था, तो आउटर का वो कनेक्शन पाइप चेंज कर दिया हम लोगों ने।